नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विक्रांत और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके ही अपने इस यूट्यूब चैनल पे। तो अभी जो कि एसएससी ने अपना नोटिस निकाल रखा है और उसके ऊपर 2 वीडियो भी उन्होंने रिलीज़ कर रखा है। उन दोनों वीडियो का लिंक जो कि है मैं इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। इंग्लिश वाले लोग इंग्लिश वाले देख लें और हिंदी वाले लोग हिंदी वाले को देख लें। और यहाँ पे मेन चीज़ आपका यही चीज़ है कि आपका कंफर्म हो चुका है कि आपका टाइपिंग सीएसएल का आपका 26 नवंबर को आपको होना है और सीजीएल की टाइपिंग जो कि आपके स्किल टेस्ट और सीपीटी कि 18 और 19 दिसंबर को आपकी होनी तय बात हो चुकी है। इसके कॉन्टेस्ट में ये भी बात बताया गया है कि द प्रिंट आउट ऑफ द टाइप टेक्स्ट विल नॉट बी टेकन आफ्टर द स्किल टेस्ट। प्रिंट आउट आपका नहीं लिया जाएगा। साथ ही साथ कैंडिडेट्स ऑफ स्किल टेस्ट और डीएसटी एडवाइस दी जाते हैं कि वो अपना फ़ॉन्ट जो कि है इंग्लिश यूएस ही करके रखें। और बाकी डेमो वीडियो आपको कॉर्नर सेक्शन में दिया हो गया है और उसका लिंक मैं इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ। आप लोग जा करके एक बार उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। और टाइपिंग जो कि आप सभी ऑनलाइन मोड में ही होने वाली है, नो पेन पेपर, ठीक है। लेकिन एसएससी ने एक भी तक एक चीज़ क्लियर नहीं किया हुआ है कि जो आपका टाइपिंग जो होता है नॉर्मल सॉफ्टवेयर पे, जिसमें कि आपको एक चीज़ देखते होंगे कि आपको अ, वो पता चलता चला जाता है कि वो ये वर्ड टाइप हो रहा, ऐसा इस बार नहीं देखने को मिल सकता है। तो थोड़ा इसके लिए सतर्क रहें, ठीक है। तो भाई कि इस वीडियो में मैंने जितना बताना था मैंने बता दिया और लाइव सेशन कहीं ना कहीं आऊँगा। तो चलता हूँ मैं, थैंक यू एंड बाय बाय।